मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इतवार के रोज़ पाकिस्तान की अकलीतरी शिया हज़ारा बिरादरी से ताल्लुक रखने वाले कोयले के ग्यारह कानकन हलाक हो गए जब मसला अफराद ने उन्हें अगवा किया और उन्हें करीबी पहाड़ों पर ले जाकर उन पर फायरिंग की एक्सप्रेस ट्रिब्यून की खबर के मुताबिक पुलिस ने कहा कि कानकन माच कोयले के कान में काम करने जा रहे थे के नामालूम मसला अफरा ने उन्हें अगवा कर लिया और करीबी पहाड़ों में ले जाने के बाद उन पर फायरिंग कर दी छह कान कनों ने मौके पर ही दम तोड़ दिया जख्मी हुए थे वाकाम की की से इनकाउंटर रिपोर्ट तलब की है बाद इस्लामी रियासत ने अपने टेलीग्राम मवा चैनल के जरिए अपनी एमाक न्यूज एजेंसी की तरफ से हमले की जिम्मेदारी कबूल की यह हमला इस सूबे में बुनियादी तौर पर शिया हज़ारा अकलीति के खिलाफ तशद के तकरीबा एक साल के खामोश दौर के बाद हुआ है अप्रैल में एक बाजार खुदकश बम धमाके में अठारह अफराद हलाक हुए थे जिनमें से निसफ हज़ारा से थे इतवार के हमले के बाद कोयटा में हज़ारा अकलीत के अरकान ने मगरबी बाईपास को बंद कर दिया और हलाकतों के खिलाफ एहतजाज करने के लिए टायरों को आग लगा दिए बलूचिस्तान 60 बिलियन डॉलर की चीन पाकिस्तान इकतसादी राहदारी की तवज्जो का मरकज है